हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रूमीज वर्ल्ड पे स्वागत है आप सभी का। आज आप सभी के लिए एक बहुत ही फ़ायदेमंद होम रेमेडी लेके आई हूँ। विंटर में बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम से बचाने के लिए एक आसान सी घरेलू नुस्खा है। आज हम बनाएंगे लहसुन का तेल। यहाँ मैंने 2 चम्मच कालो जीरा, 1 कप मस्टर्ड ऑयल और 10 से 15 गार्लिक पीस लिया है। आप चाहे तो लहसुन को बारीक चॉप करके भी ले सकते हैं। सर्दी खांसी और बहुत सारी इलाज के लिए गार्लिक का यूज़ किया जाता है। गार्लिक को प्राकृतिक एंटीबायोटिक भी बोला जाता है और कालो जीरा की तेल से बेबी की स्किन डाइजेस्ट भी नहीं होता है। तो मैंने तेल को गैस पे लो फ्लेम पे बिठा दिया है। लहसुन और काली जीरा भी डाल दिया है। गैस का फ्लेम लो पे ही रखेंगे, नहीं तो काली जीरा जीरा हमारा जो है वो जल जाएगा। लहसुन को हम अच्छे से गोल्डन फ्राई करेंगे। आपको अगर बेबी से रिलेटेड और कोई भी वीडियो चाहिए या बेबी की मसाज कैसे करें उसका वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं वो वीडियो डाल दूँगी। लहसुन का अच्छे से गोल्डन फ्राई हो चुका है, अच्छे से फ्राई हो चुका है ये। अब हम इसे गैस का फ्लेम बंद करके ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाए तो आप इस किसी भी प्लास्टिक या कांच के कंटेनर में इसे स्टोर करके रख सकते हैं और पूरी सर्दी में ठंडी में आपके बेबी को मसाज कर सकते हैं।